हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं पनीर पकौड़ा जो बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी रहता है। उसके लिए हम लोग को पनीर चाहिए जो मैं यहाँ क्यूब्स में काट लिए है। वो मेरी चॉइस है, अगर आपको जैसा भी शेप देना है आप दे सकते हैं। इसको मैरिनेट करने के लिए हम लोग को सबसे पहले कसूरी मेथी चाहिए, जो यहाँ से हम थोड़ा हाथ से क्रश कर लिए है कसूरी मेथी। और उसके बाद हम लोग को रेड चिली पाउडर चाहिए, आधा चम्मच से भी कम, और हाफ टेबल स्पून जिंजर एंड गार्लिक पेस्ट, और आधा चम्मच चाट मसाला पाउडर। अब ये सारी चीज़ को हम लोग अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम लोग पनीर में एक कोटिंग देंगे, हर पनीर में। ताकि मसाला अंदर तक जाए। और पनीर में मसाला लगाने के बाद हम लोग को इसको 10 मिनट के लिए रख देना है, ताकि अच्छे से मसाला अंदर तक इसके जाए। देखिए, हम लोग का पनीर अच्छे से कोटेड हो गया है। और पकोड़ा बनाने के लिए हम लोग को बेसन चाहिए। बेसन के साथ ही हम लोग थोड़ा सा रेड चिली पाउडर डाल देंगे, जिंजर गार्लिक पेस्ट थोड़ा सा, थोड़ी सी हल्दी। अब इन सारी चीज़ को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हाँ, सॉल्ट थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब ये सारी चीज़ को अच्छे से हम लोग मिक्स कर लेंगे। इसमें हम लोग सोडा बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, वरना सोडा डालने से पफ होता है पर इसमें ऑयल भी ज़्यादा खींचता है। हम लोग बिना सोडा का ही बनाएंगे, क्रिस्प एकदम। पानी डाल के मिला लेंगे। एक से ज़्यादा पानी मत डालिए, ना तो फिर लम्स पड़ सकता है। देखिए, ऐसा फ्लोइंग कंसिस्टेंसी रहना चाहिए इसका, बिल्कुल ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं और ज़्यादा पतला भी नहीं। बिना सोडे का हम लोग बनाएंगे। तेल गरम है, अब हम लोग पकौड़े को डिप करके, पनीर को हम लोग डिप करके डालेंगे। देखिए, हमारा मसाला बिल्कुल भी नहीं निकल रहा है। ऐसे करके हम बाकी सारे पनीर को डिप करेंगे ऑयल में। देखिए, हमारा पनीर गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम लोग इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे। देखिए, हमारा पनीर पकौड़ा बनकर तैयार हो गया है, एकदम क्रिस्प है। इसको आप हरी चटनी के साथ खा सकते हैं। हरी चटनी के साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। आप बिल्कुल ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो ज़रूर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।